हेलो गाइस, आई एम फार्मासिस्ट ऑफ किसान मेडिकल्स। आज हम बात कर रहे हैं लिक्विड रेस्पीफ्रेश रेस्पिराइज ए प्लस सिरप का, जो कफ के लिए बेस्ट आती है। इसके अंदर टर्बुटालिन सल्फेट, एम्ब्रोक्सल, गुआपेंसिन एंड मेंथोल सिरप आता है। 100 ml की ये बोतल है। 85 इसकी कीमत होती है। राइजिंग साइन फार्मा इसकी कंपनी है। बेस्ट रिजल्ट है इसका। किसी को भी कफ हो, खांसी आती हो तो रेस्पिराइज ए प्लस सिरप एकदम बस लिक्विड है, पीने के लिए, खांसी के लिए, कफ के लिए। कोई भी ले सकता है, बच्चे से लेके बड़ा। डोज के हिसाब से देना पड़ता है। बच्चे का डोज अलग रहता है, बड़ों का डोज अलग रहता है। रिजल्ट के हिसाब से बेस्ट रिजल्ट है इसका। तो ये कभी भी आपको किसी को भी खांसी हो तो रेस्पिराइज ए प्लस सिरप राइजिंग फार्मा की आएगी। 85 की आएगी, 100 ml की आएगी। कोई भी ले सकता है, कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं है। ओके।